दोस्तों ये बूढ़ी माँ टूटे हुए चाकू से नींबू काट रही होती है, पर ये सब इसका बेटा बाहर आके देख लेता है और उसको बहुत दुख होता है। वो अपनी माँ के लिए नया चाकू बनाने के लिए जंगल में चला जाता है। इसने तो नया चाकू बनाना स्टार्ट भी कर दिया है दोस्तों, और आप देख सकते हैं ये कितनी मेहनत से और कितनी अच्छी तरीके से चाकू को बना रहा है। ये जब बन जाएगा तो बहुत ही शानदार लगेगा। लेकिन उससे पहले आप हमें कमेंट में जरूर बताएं कि आप अपने परिवार में सबसे ज्यादा किसको प्यार करते हैं, और हाँ, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों आप देख सकते हैं इसने अपनी मेहनत से ये चाकू बना के रेडी भी कर दिया है, और जब ये चाकू अपनी माँ के पास लेके जाता है तो इसकी माँ बहुत खुश हो जाती है।